ऐसे शख्स जिनके बार बार चिबाने की वजह से या फिर रात में सोते वक्त नींद में दांत की कतरने की आवाज या दांत को आपस में टकराने की आवाज सुनाई दे, जो कि दांतों की बाहरी परत जो घिसने लगती है, जिसे एनामल कहते हैं। ऐसे प्रॉब्लम्स से बचने के लिए डॉक्टर के सलाह पर आप नाइट गार्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। नाइट गार्ड एक ऐसी टेक्निक है जिसके वजह से आप अपने दांतों को टकराने से सेफ रख सकते हैं और ये बिल्कुल भी पेनलेस होता है और बहुत ही आरामदायक होता है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मुझे वीडियो बनाने के लिए और भी ज़्यादा इनकरेज मिले और मैं नया वीडियो आप तक पहुंचा सकूं।